नमस्कार फार्म भाइयों। दोस्तों, अगर आप पिग फार्मिंग करना चाहते तो आपको मेडिसिन की नॉलेज होना बहुत ही आवश्यक है। अगर आपको पिग फार्मिंग करनी है और मेडिसिन की नॉलेज नहीं है तो आप पिग फार्मिंग में कामयाबी का सफ़र तय नहीं कर सकते। ये 100% बिल्कुल शुद्ध बात है। देखिए, सभी फार्म भाई इंडिया के अलग अलग हिस्सों से आए हुए हैं और अपनी पिग फार्मिंग की जानकारी को आगे बढ़ा रहे हैं। दोस्तों, मेडिसिन एक महत्वपूर्ण पहलू है पिग फार्मिंग का। अगर आपको मेडिसिन की पूर्ण नॉलेज नहीं होगी तो आपके फार्म में कोई ना कोई समस्या खड़ी होती रहेगी। देखिए, पिग फार्मिंग में दिक्कतें आएंगी, मेडिसिन की आवश्यकता पड़ेगी, बीमारियां आएंगी, लेकिन अगर आपको सही समय पर सही जानकारी है तो आप अपने एनिमल्स की हेल्प कर पाएंगे और अपनी पिग फार्मिंग को आगे बढ़ाते रहेंगे। दोस्तों, इसकी फुल डिटेल वीडियो बहुत ही जल्द मेरे यूट्यूब चैनल पर मिलेगी। आप इसके लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इसके लिए घंटी के बटन को अवश्य दबा लें ताकि समय से आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे। मिलते हैं बहुत ही जल्द फुल डिटेल वीडियो के साथ। तब तक के लिए सभी फार्म भाई को नमस्कार।